الله حافظ. ہم جا رہے ہیں سین فرانسسکو. اتنی ہوا چلتی ہے وہاں گرمیوں میں, آپ سوچ نہیں سکتے. لاہور میں این ایل پی ہے, این ایل پی اور ریکی. این ایل پی لاہور, این ایل پی اور ریکی ہے. سن فورٹ, ہوٹل سن فورٹ لبرٹی میں, لبرٹی مارکیٹ. چلو اذان آ رہی ہے, ویسے بھی اذان تو کو بتا دیا اس میں. میں نے اردو سے کہا, میں نے کہا کہ یہ بدماشی کا تو پولیس کو بلا رہے ہیں. کہنا یہ تم نے, میں نے گیم جیتی ہے, مجھے یہ فون چاہیے, چھوڑنا مت. حق کے لیے تو لڑنا چاہیے. آئی فون 6S. بس 15 منٹ ہم لیٹ ہیں شاید. آج کے سوال بڑے انٹرسٹنگ ہیں, بہت انٹرسٹنگ. ہاں کروا دوں, تمہارا نام نہیں لیں گے. اچھا, گریٹ. ماشاء اللہ, زبردست. تب تم لوگ وہ کیا کہلاؤ گے؟ فائن آرٹسٹ. کل میں فون سائلنٹ, ویسے تو میں 7 بجے کے بعد سائلنٹ کر دیتا ہوں, کل میں بھول گیا. رات کے 2 بجے کال, پہلے تو اگنور کیا, پھر کنٹینیوسلی بیل بجے, بندہ ڈسٹرب ہوگا نیند میں سے اٹھا. جیلم سے کال کر رہی ہوں, ڈاکٹر موئز سے بات کر رہی ہوں. میں نے کہا جیلم میں کتنے بجے اس وقت؟ یا اللہ, اصل میں یہ چیزیں گھروں میں تربیت ہوتی ہے. ماں باپ جو تربیت کسی زمانے میں دیتے تھے, وہ پتہ نہیں دیتے ہی نہیں دیتے, مگر اس موبائل فون نے بیڑا غرق کیا ہوا ہے نا, کہ آپ رات کے 2 بجے بھی فلمیں دیکھ رہے ہو, یہ دیکھ رہے ہو, تو وہ عادت نہیں, آپ کو احساس نہیں ہے کہ کتنے بجے کسی کو فون کرنا چاہیے. اچھا, ہاں سر آپ وش کر دیجیے. کیا نام ان کا؟ توقیر احمد. اچھا, توقیر احمد صاحب, پچھلے ہفتے بھی ہم نے وش کیا تھا. نہیں, ایڈٹ ہو گیا تھا نا جب اپلوڈ ہوا تھا. کہہ رہے تھے کیسے ایڈٹ ہوا بتانا بھائی. اذان کا بیچ میں کٹ گیا نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو معافی چاہتے ہیں, کچھ دیر بعد شروع ہوا. ہمارے سلیم صاحب جو تھے وہ عروج کے ساتھ گئے ہوئے تھے, اور آج ٹریفک بہت جام ہے, تو خیر پہنچ گئے, دیر آئے درست آئے. اور پھر کتابیں بھی سائن کرنی تھی. ایک تو توقیر احمد صاحب جو آزاد کشمیر میں, ان کو بہت بہت سالگرہ مبارک. پچھلے ہفتے بھی میں نے مبارکباد کہی تھی, پیپر کے مبارکباد پچھلے ہفتے بھی کہی تھی, مگر وہ کہتے ہیں ایڈٹ ہو گئی. تو توقیر احمد صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیاب کرے. ہم ابتدا کرتے ہیں, آج وقت ہمارا کافی تھوڑا سا چلا گیا آگے. پہلا سوال یہ ہے کہ مائی کوشچن از, اف اے پرسن ہو از ان سیلف سینٹرڈ, ہو از نائیو اینڈ سینسیٹیو, شوڈ ہی چینج ہمسیلف ٹو گیٹ سم ریسپیکٹ فرام ادرس, بیکاز ان دس ورلڈ دا وے پیپل آر, سمپل مائنڈیڈ پیپل ہیو نو پلیس فار دس فاسٹ پیسڈ لائف, اینڈ از دس اے بیڈ کوالٹی بینگ ناٹ سیلفش اینڈ بینگ سینسیٹیو, وائی سینسیٹیوٹی از کنسیڈرڈ لائک اسٹوپیڈیٹی. عظما کا سوال ہے. سمجھ گئے ہوں گے, سیلف سینٹرڈ آدمی وہ ہوتا ہے جو ہر چیز اپنی ذات کے حساب سے چلتا ہے, میری مرضی, میں یہ کروں, سب چیز اس کی مرضی کی ہونی چاہیے. اور ایسے لوگ حساس نہیں ہوتے زیادہ. تو عظما کا سوال یہ کہ اگر کوئی حساس ہے اور کوئی شخص ڈاؤن ٹو ارتھ ہے, انکساری ہے, عاجزی ہے اس میں,
तो इस दुनिया में उसको इज़्ज़त नहीं मिलती। पहली तो चीज़ ये है उसमा, एक चीज़ याद रखें कि इंसान में अगर हसासपन है, आजिज़ी है, इंकसारी है, तो किसी और की वजह से कभी चेंज होने की कोशिश मत करना। याद रखें अल्लाह ताला ने कहा है कि इज़्ज़त और ज़िल्लत मेरे हाथ में है। दुनिया में वक्ती तौर पर इंसान को इज़्ज़त मिल जाती है, मगर असल जो मकाम है, जो आखिरत की दुनिया है हमेशा हमेशा के लिए, उसकी इज़्ज़त बड़ी इंपॉर्टेंट है। वह तो इज़्ज़त मन तशा हो तो ज़िल्लत मन तशा से आपका लोगों का ख्याल है, तो चाहे लोग आपको स्टूपिड समझे, आपका अपना इमेज आपके बारे में, आपकी अपनी राय अपने बारे में क्या है, ये इम्पोर्टेंट है। दुनिया क्या कहती है इम्पोर्टेंट नहीं है। याद रखें अच्छे से अच्छे इंसान को भी दुनिया बुरी बुरा कहती है, और बुरे से बुरे इंसान को भी लोग अच्छा कहते हैं। कुबलई खान और चंगेज़ खान और हिटलर के मानने वाले, उससे इश्क करने वाले, उससे बेतहाशा बेपनाह इश्क करते थे, उसको खुदा के दर्जे पर रखा था उन्होंने, और जो नहीं पसंद करते थे वो नहीं पसंद करते। तो आप अच्छे बन जाए तभी भी लोग आपको बुरा समझेंगे, आप बुरे होंगे तभी भी आपको अच्छा समझेंगे। हमारे मुल्क में आपको पता ना कैसे होता है, लाइन लगती है जलसों में, जुलूसों में नारे लगते हैं। तो इज्जत हकीकी जो है वो इस दुनिया में नहीं मिल सकती, क्योंकि इस दुनिया में इंसान जजमेंटल होता है, इंसान बायस्ड होता है, तासुब पसंद होता है, इंसान कंपेयर करता है अपने आप को किसी और से। तो असल हकीकत इसकी जो इज्जत की है वो नहीं मिल सकती। तो इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, अच्छी क्वालिटी अपने पास रखिए। बहुत कम दिल ऐसे हैं जिसको अल्लाह ने हसासियत अता की है, अक्सर दिल जो है वो सख्त हैं। कुरान पाक में अल्लाह कहता है ना कि कुछ दिल ऐसे हैं जिस पर हमने ताला डाल दिया, कुफल लगा दिया, अब ये दिल कभी खुल नहीं सकते। तो अगर आपका दिल खुला हुआ है तो यू आर अ लकी पर्सन। नेक्स्ट, वंस वी रियलाइज दैट वी आर अवेयर, हाउ कैन एनीथिंग एग्जिस्ट बियॉन्ड अस, like everything else, even the realization of God happens inside us that cannot be explained in words. My question is, does this make us the human and instrument of God observing himself? Beautiful sawal hai. Inka kehna hai ki jab insaan ko awareness aati, aagahi aati, shuur aata hai, to aur usse pata chalta hai ki iske atraf mein jitni cheeze hain, jo kuch hai, wo tamam ka tamam usse taluq hai, aur ye realization कि अल्लाह की ज़ात हमारे अंदर है, परवरदिगार कहता है मैं तुम्हारी शहरक से ज़्यादा करीब हूँ। तो सवाल यह है कि जब ये रियलाइजेशन हो जाए कि परवरदिगार आलम हमारे अंदर मौजूद है, तो क्या ऐसा है कि इंसान एक आलाकार है जिसके ज़रिए अल्लाह ताला सब कुछ ऑब्ज़र्व कर रहा है, सब कुछ देख रहा है, कह सकते हैं। दो स्कूल ऑफ थॉट है। एक स्कूल ऑफ थॉट ये कहता है कि मैं जिस्म हूँ और मेरे में रूह है। दूसरा स्कूल ऑफ थॉट ये कहता है कि मैं रूह एक जिस्म में हूँ। तो जो फोकस पहले स्कूल ऑफ थॉट का है वो जिस्म पर है, और दूसरे स्कूल ऑफ थॉट का है रूह पर है। दोनों में बहुत बड़ा फ़र्क है। तो जब इंसान को रियलाइजेशन होता है कि मैं जिस्म नहीं हूँ, जिस्म तो एक वक्ती तौर पर व्हीकल है, एक गाड़ी है जिसके अंदर सवार हूँ मैं, मेरी रूह सवार है, या मेरी रूह जो है उसको चूँकि बैरूनी दुनिया से मुशाहिदा करना है, उसको ज़िंदगी के मुख्तलिफ तजर्बात से गुजरने हैं, खुशी गम परेशानी दुख, ज़िंदगी के मुख्तलिफ चैलेंजेस, अकीदत ईमान बुराई अच्छाई, तो ये जिस्म और उसके साथ जो हवास हैं ये मेरी रूह को मालूमात फराम करते हैं। और मेरी रूह को रियलाइजेशन हो जाए कि मैं जिस्म नहीं, मैं रूह हूँ, जिस्म में हूँ, वो बहुत बड़ा एक आली मकाम होता है। इंसान जब उस मकाम तक पहुँचे तो यस, फिर उसे एहसास होता है कि मेरा रब मुझसे दूर नहीं है, मेरा रब मस्जिद में या मंदिर में या गिरजे में नहीं, वो हर जगह है और मैं उसकी रिप्रेजेंटेशन हूँ, वो मेरे अंदर मौजूद है, वो इस कायनात का मुशाहिदा हर मखलूक के अंदर से वो करता है, मगर सिर्फ मखलूक में भी नहीं है। अगेन अल्लाह को हम समझ ही नहीं सकते कि वो ज़ात बारी ताला है क्या। हमारी अकल, हमारे शऊर, हमारी सोच, हमारी इमेजिनेशन, हमारा तसव्वुर, हमारा तखय्युल से तमाम चीज़ों से बालातर है। जहाँ आपने तसव्वुर खुदा बांधा वहाँ वो खुदा नहीं हो, ठीक है। तो इंसान के माइंड की लिमिटेशन है, वो समझ नहीं सकता। रब को जानने के लिए महसूस करना पड़ता, और महसूसात के एहसासात के अल्फाज नहीं होते। अगर मैं कहता हूँ कि मुझे मोहब्बत है तो मैं कोशिश करूँगा इस फीलिंग को, इस जज्बे को कोई पैराहन पहनाना, कोई कपड़े पहनाना अल्फाज के, मगर ये वो नहीं होगा जो असल है। ये सिर्फ फील किया जा सकता है, बताया नहीं जा सकता। ये पिशावर से अहमद साहब ने बहुत खूबसूरत बात लिखी थी, आलम अहमद पिशावर से,
नेक्स्ट सवाल, हाउ डू वी स्टॉप कंपैरिजन? दे से कंपैरिजन कॉजेस सैडनेस, प्लीज टेल सम प्रैक्टिकल इजी एंड लॉजिकल वेज ऑफ स्टॉपिंग कंपैरिजन विद अदर्स बेटर देन अस. कंपैरिजन, मवाजना करना, ये मेरे से अच्छा है, ये मेरे से बुरा है, ये तमाम चीज़ों में मवाजना करना. मवाजने की आदत हमारी बेसिकली इसलिए पैदा होती है कि हमें बचपन में कंपेयर किया गया. जिस घर में बच्चों को कंपेयर नहीं किया जाता, वो बच्चे बड़े होकर कंपेयर नहीं करते दूसरों को, सबको बराबर समझते हैं. अल्लाह के जो सूफिया कराम, औलिया कराम, अल्लाह की जो बुज़ुर्ग हस्तियाँ हैं, वो कभी भी कंपेयर नहीं करती. आप देखें, इस्लाम बहुत सारे इलाकों में सूफिया कराम से पहुँचा, वो इस वजह से पहुँचा कि उनके घर पर, उनकी महफिल में जो भी आता था, वो सबको यकसर ट्रीटमेंट करते थे. एक साथ सबसे मोहब्बत का रिश्ता था. कभी नहीं ये कहा कि डाकू आए, चोर आए, रिश्वत खोर आए, कभी नहीं कहा. कभी कंपेयर नहीं किया एक को दूसरे से या अपने आप को किसी और से, सब बराबर हैं. तो ये कंपैरिजन आसानी से ख़त्म नहीं होगी. अगर है तो उसका एक तरीका आपका ये हो सकता है कि हमेशा आप अपनी ज़ात से कमतर लोगों को देखने की कोशिश करें, तो आहिस्ता आहिस्ता आपकी कंपैरिजन करने की आदत ख़त्म हो जाएगी. नॉर्मली हमारा कंपैरिजन जो शुरू होता है वो उस बात से शुरू होता है कि मेरे पास क्या नहीं है और उसके पास क्या है. उसके पास हुसन है, मेरा रंग जो है वो सांवला है, वो गोरा है रंग, उसका कद बहुत अच्छा है, मेरा कद छोटा है. उसके पास फला चीज़ है, मेरे पास नहीं है. उसका बड़ी इज्जत मिलती है, माशरे में मुझे नहीं मिलती, जबकि तालीम मेरे पास ज़्यादा है, तजर्बा मेरे पास है, तरक्की उसको मिल रही है. ये कंपैरिजन डे टू डे लाइफ में हम करते हैं. तो अगर हम जिंदगी में उन लोगों के साथ अपनी ज़ात को कंपेयर करें जो हमसे नीचे हैं, उनके पास हमसे कम है, तो इवेंचुअली ये दूसरी कंपैरिजन बंद हो जाएगी. क्योंकि जैसे ही आप उन लोगों की तरफ अपनी तवज्जो मरकूज़ कराएंगे जो आपसे कम है, किसी हवाले से, हैसियत से कम है, खूबसूरती में कम है, ताकत में कम है, माल और दौलत में कम है, तालीम में कम है, सक्सेस कामयाबी में कम है, तो आपको फौरन एहसास होगा कि आप कितने खुशनसीब हैं. और जब इंसान को ये एहसास होता है कि मेरे रब ने मुझे कितना नवाजा है, तो वो अपने आप को कंपेयर करना बंद कर देता है. कंपेयर करने वाला शख्स ज़िंदगी में कभी खुश नहीं रहता, ये फैक्ट है. वो हमेशा जलता रहता है, हमेशा कुड़ता रहता है, और उसकी शिकवे और शिकायतों की लिस्ट भी बड़ी लंबी होती है. वो हर एक से शिकवा शिकायत करता है जो कंपेयर करता है. तो अपनी ज़ात को किसी के साथ कंपेयर ना करें, और दो लोगों को भी आपस में कंपेयर ना करें. क्योंकि कंपेयर करने वाले, हमारे पास कोई ऐसा आला नहीं है कि हम कंपेयर कर सके. कंपैरिजन के लिए अल्लाह ताला की ज़ात है, और उसने बड़ा प्योरली डिफाइन कर दिया है कि सबसे आला वो है जो तकवा में सबसे आला, पाइटी. तो जिसने तकवा हासिल किया वो अल्लाह के नज़दीक है, वो एक आला मकाम पर. नेक्स्ट, ये मैमूना ने लिखा है, डॉक्टर मैमूना ने इस्लामाबाद से. सर, आर द डेट्स और मैथमेटिकल नंबर्स सो इम्पॉर्टेंट इन आवर लाइफ टू मेक डिसीजन ऑफ अ करियर, जॉब joining or any important matter to start? For example, if I start anything on a wrong date which does not suit me according to numerology and I don't know about it, does it affect that work of me, or will I have to face any problems in terms of colleagues, works or anything related to it? Being a Muslim, should I be dependent on numerology, or should I live free of without having knowledge of importance of each and mathematical number? What should be the remedy to cut down effect of it? न्यूमरोलॉजी, एस्ट्रोलॉजी, पामिस्ट्री, रमल, ये तमाम चीज़ें मुस्तनद इल्म है. प्रॉब्लम कहाँ होता है? अल्लाह ताला जब मना करता है, वो इस वजह से मना करता है कि इंसान जब इन चीज़ों में जाता है और बार बार हर काम के लिए पूछता है, तो वो अल्लाह से नाउम्मीद होना शुरू हो जाता है. उसकी जो उम्मीद होती है, जो ताल्लुक़ होता है, वो अल्लाह से कट कर एक एस्ट्रोलॉजर या ये पामिस्ट की तरफ चला जाता है. देखिए, अगर एक खातून उम्मीद से है और उसका अल्ट्रासाउंड कराते, अल्ट्रासाउंड आपको ये बताता कि बच्चा सेहतमंद है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है. अब वो बच्चा बड़ा होके डाकू बनेगा या साहूकार बनेगा, बड़ा होके कोई फौजी जनरल बनेगा या फिर असेंबली में पॉलिटिशियन बनकर मुल्क को लूटेगा, ये अल्ट्रासाउंड नहीं बता सकते. अल्ट्रासाउंड साइंस देती है. तो मुख्तलिफ किस्म के इशारे ज़रूर होते हैं न्यूमरोलॉजी में, एस्ट्रोलॉजी में, और वो बड़े मुस्तनद ऑथेंटिक है. प्रॉब्लम ये होता है कि वो शख्स जो जाता है वो डिपेंडेंट ना हो जाए, वो डिपेंडेंट हो जाता है.
और डिपेंडेंट होने के बाद उसका रब के साथ जो एक ताल्लुक है, और वो ताल्लुक की जो बुनियाद है वो ये है कि हर शय जो कायनात में होती है मेरे रब की मर्जी और मंशा से होती है, वो ताल्लुक टूट जाता है। तो जाए ज़रूर, मालूम करे। मुझे अगर यहाँ से हैदराबाद जाना है, मुझे रास्ता नहीं पता, तो मैं पूछूंगा ना कि भाई यहाँ से कहाँ जाऊँ, अच्छा भाई रास्ते में हाईवे पे कौन सा रेस्टोरेंट आएगा। ये सारे लैंडमार्क्स हैं, ये सारे साइंस हैं, इशारे हैं। तो इशारे की हद तक तो बहुत अच्छा, मुस्तने दिल में, नो डाउट। मगर इस पे इतना यकीन ना करना कि आप अल्लाह पे से यकीन आपका हो, क्योंकि अल्लाह से ताल्लुक आपका किसी सूरत में नहीं टूटना चाहिए। अब इसमें लोग एक्सप्लॉइट भी होते हैं, कई दफ़ा ऐसा होता है कि एस्ट्रोलॉजिस्ट, पामिस्ट, न्यूमरोलॉजिस्ट लोगों को एक्सप्लॉइट, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, बहुत अच्छे लोग भी होते हैं मगर एक्सप्लॉइट भी बहुत होते हैं। तो इसमें दिन का ताल्लुक होता है असर डेफिनेटली। एक बायोरिदम के नाम से एक रिसर्च हुई थी, हमारे जिस्म का एक बायोरिदम होता है, वो तीन किस्म के होते हैं, एक जिस्म का यानी फिजिकल बॉडी का बायोरिदम, एक हमारे इमोशंस और हमारे मेंटल बायोरिदम, और एक हमारी रूहानियत का बायोरिदम। अब इस पे काफ़ी काम हुआ था, पता ही चला कि तीनों जो हैं वो मुख्तलिफ औकात में या तो बहुत हाई होंगे या कम होंगे। कई दफ़ा मेंटली बहुत हाई होगा, फिजिकली बहुत कम होगा, कभी फिजिकली बहुत कम होगा, मेंटली नीचे होगा, कभी दोनों हाई होंगे और रूहानी तौर पर आप अपने आप को बहुत वीक समझेंगे। ये तीनों जब एक साथ ऊपर होंगे उस दिन या उस हफ्ते आदमी जो भी काम करेगा बहुत सक्सेसफुल करेगा। तो ये समहाउ रिलेटेड है, बायोरिदम तो एक साइंटिफिक भी चीज़ है, एस्ट्रोलॉजी भी बड़ी साइंटिफिक है, ये आपस में ताल्लुक ज़रूर है। प्रॉब्लम ये है कि मशवरा ज़रूर करना चाहिए मगर एतकाद अल्लाह पे रखना चाहिए। दीन इस्लाम में दो रातों का बड़ा मशहूर जिक्र है, एक लैलतुल कदर का, हज़ार महीनों से अफजल है उस रात का जिक्र है, और एक मेराज की रात उसका जिक्र है। दिनों में आम तौर पर कोई जिक्र नहीं है रिलीजन में। इस्लाम चाहता है कि लोग तोहम परस्ती की तरफ ना जाए। तोहम परस्ती की पिक्चर जाने वालों में प्रॉब्लम ही होता है कि फिर एतकाद में और ईमान में फ़र्क आता है। तो इस वजह से इसको थोड़ा सा संभल के करना चाहिए। मैं मना नहीं करता, बिल्कुल करें, बहुत शौक होता है हमें भी जब कोई हमें अपने तौर पर बताना शुरू करता है, मगर इतना है कि अल्लाह जो मर्ज़ी अल्लाह। ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। आई ऑलवेज हैड अ वेरी गुड गुमान अबाउट अल्लाह एंड माई फ्यूचर। गुमान समझते ना, गुमान। आई वॉज वेरी ऑप्टिमिस्टिक यानी पॉजिटिव था, बट थिंग्स टर्नड आउट कम्प्लीटली डिफरेंट, चीज़ें बिल्कुल उलट हुई। नाउ आई डोंट सी एनी पॉइंट इन डूइंग दुआ, मुझे दुआ का कोई मकसद समझ में नहीं आता, बिकॉज जिंदगी उलट हो गई बिल्कुल, ठीक है, बिकॉज इट नेवर वर्क फॉर मी। सेकेंडली, नाउ आई एम ओवर एज, so only a miracle can help me achieve my goals. I don't seek or ask dua from pious people, but I ask for dua from people who achieve their worldly desire and goals. I heard in your lectures about guman, law of attraction and its prerequisites. Can you please tell me why good guman and law of attraction didn't work for me? Why mayusi is kufr? Why suicide is haram? ये इसके साथ ही दूसरा मेरा हल है। अच्छा जी, मेरे ख्याल में एक ही क्वेश्चन है, पता नहीं दो हैं। मायूसी हराम क्यों है, पहले उस पर आ जाते हैं। मायूसी इसलिए हराम है कि नाउम्मीदी हराम है, इंसान आखिरी वक्त तक नाउम्मीद ना हो। नाउम्मीदी का मतलब ये है कि बिलीफ इन अ हायर बेनेवोलेंट रियलिटी, यानी इस बात का यकीन, इस बात का अकीदा, इस बात का ईमान कि कोई हस्ती है जो खैर ख्वाह है मेरी, वो ख़त्म हो जाता है आपकी ज़िंदगी से जब आप मायूस हो जाते हैं। अल्लाह ताला की ज़ात खैर ख्वाह है, तो वो ख़त्म हो जाती है। जब ख़त्म हो जाती है तो आप लॉस्ट हो गए डायरेक्शन, अब किस दरवाज़े पे जाएंगे? जिस दरवाज़े पे जाएंगे रब की दरवाज़े के अलावा, वो आपको वो नहीं दे सकता जो रब देगा। तो कई दफ़ा इंसान जो है वो मायूसी में नाउम्मीद हो के फिर किसी और रास्ते पर निकल, कभी ड्रग्स पर चला जाता है, कभी अल्कोहल पर चला जाता है, कई और बुरे कामों पर चला जाता है, वगैरह वगैरह। हराम खुदकुशी क्यों हराम है? ये जो जान है ये अमानत, अमानत में आप खयानत नहीं कर सकते। ये जान मेरी और आपकी नहीं है, क्योंकि ना मैंने बनाई ना आपने बनाई है,
जिसने बनाई, जिसने दी उसकी अमानत है, ये अमानत उस पर वापस जाएगी, तो खयानत कैसे कर सकते हैं अमानत को। और जो लोग खुदकुशी का इरादा रखते भी है, अब तो घबरा के कहते हैं कि मर जाएंगे, मर के भी चैन ना पाया तो किधर जाएंगे, पशु शेर ना। ये इंसान को नहीं पता कि मरने के बाद क्या होगा, किसी को नहीं पता। यस, बहुत सारी किताबें हैं जिसमें बहुत सारे हवाले हैं, बट कब्र का हाल मुर्दा जाने, किसी ने आके नहीं बताया कि मेरा क्या हाल है। अगर ख्वाब में आपके लोग आते हैं, रिश्तेदार जो दुनिया से गुजर चुके हैं, वो और बातें करेंगे और इशारे करेंगे, ये नहीं बताएंगे कि वो किस हाल में। आज तक किसी ने मुझे नहीं बताया उनका अपना हाल क्या है। तो अब ये चीज़ बड़ी ज़रूरी है समझना कि सुइसाइड या ख़ुदकुशी हराम इसलिए है कि आप अल्लाह की दी हुई इस नेमत को ठुकरा नहीं सकते। एक तो कुफरान नेमत है, दूसरी अमानत है अल्लाह की, और अमानत में खयानत नहीं होनी चाहिए। और तीसरी चीज़ ये है कि वक्त से पहले चले गए, हर चीज़ का वक्त है, वक्त से पहले गए तो कहाँ जाओगे, जहाँ जाओगे इंतज़ार करना पड़ेगा सदियों कि जब वक्त आएगा आपका फिर वापस, तो फिर आप जाओगे ऊपर। कुछ चीज़ें हम बहुत क्लियरली नहीं बता सकते, मगर इसका कभी सोचना भी मत। जितनी ज़िंदगी में मुश्किल पेश आएगी इतनी आपको अजर भी मिलेगा, ये फैक्ट है। ये सिर्फ मैं ये नहीं कह रहा कि दुनिया का हर मज़हब ये कहता है, मगर ये फैक्ट है, क्योंकि इंसान कहीं ना कहीं रीपे होगा, ये कुदरत का कानून है। उसको यहाँ नहीं मिलेगा, कहीं और मिलेगा, अब वो आखिरत कह लें कुछ भी, मिलेगा ज़रूर। ये कायनात का कानून है, आलू के बीज डालो तो आलू मिलेगा, टमाटर नहीं मिलेगा, फूल के बीज डालो तो फूल मिलेगा। तो अब मिलना कहीं है, यहाँ नहीं मिल रहा तो कहीं और मिलना है। अब ये आपकी मर्जी है कि आप उस पर यकीन रखें या ना रखें, मगर मिलेगा ज़रूर आप। अब गुमान की बात की, परवरदिगार कहता है कि जैसा गुमान करोगे वैसा दूंगा। अक्सर लोग ये कहते हैं कि जी मेरा गुमान भी बहुत अच्छा था, मैंने विजुलाइज भी किया, मैंने इमेजिन भी किया, फिर भी मुझे नहीं मिला बल्कि उलट मिला। हवाई जहाज अगर बना है तो वो उस प्रिंसिपल पे बना है कि जब उसे हवा में उड़ना होगा तो वो इतनी थ्रस्ट पैदा करता है कि वो ग्रेविटी के खिलाफ जाएगा, है ना। अब हर हवाई जहाज के अंदर एक प्रिंसिपल होता है कि जी वो थ्रस्ट पैदा करेगा, तेज़ी से दौड़ेगा, फिर उसके नीचे जो उसके विंग्स होते हैं, उसके नीचे की जो हवा है वो उसको लिफ्ट करती है हवाई जहाज को, ठीक है। अभी तमाम प्रिंसिपल है, हवा का प्रिंसिपल, हवा क्या काम करती है, ग्रेविटी का प्रिंसिपल कैसे काम करती है, थ्रस्ट का प्रिंसिपल वो कैसे काम करता है। कभी आप चेक करें, गुब्बारे में हवा भरे, दबाएं और फिर इसको छोड़ें, गुब्बारा ऊपर की तरफ उड़ेगा, कई दफ़ा किया है ना। तो अब ये प्रिंसिपल अपनी जगह मुस्तनद, अपनी जगह काम करता है। अगर एक हवाई जहाज नहीं उड़ा तो फॉल्ट हवाई जहाज में या उड़ाने वाले के ऊपर है। हवाई जहाज सही है, प्रॉपर सिस्टम बना है उसके अंदर, तो उड़ाने वाले की गलती कि वो नहीं उड़ा पड़ा, तो अब वो ये ना कहे कि हवाई जहाज खराब है। तो गुमान, आप समझते हैं कि आपने गुमान किया है, आपका गुमान होगा कि आपका गुमान अच्छा है। हो सकता है अंदर इंसान के कुछ चीज़ें होती है, उनमें से एक होता है, अंग्रेजी में कहते हैं आई डोंट डिजर्व इट, मैं डिजर्व नहीं करता ये चीज़। ये इंटरनल होता है, सबकॉन्शियस लेवल पे एक फीलिंग होती है कि ठीक है सब कुछ है मगर आई डोंट डिजर्व इट, आपके जहन में नहीं आता। अब जब आप किसी मकसदियत की तरफ बढ़ते हैं, पूरी कोशिश करते हैं, गुमान भी अच्छा है, पीछे जो ताकत है सबकॉन्शियस माइंड की वो आपके अगेंस्ट काम करती है। याद रखें, गुमान का ताल्लुक कॉन्शियस माइंड से है। मसलन मुझे गुमान है मुझे एक दिन गाड़ी होगी मेरे पास, इस कॉन्शियस लेवल पे। अब उसके सपोर्ट के लिए तहते शऊर में अगर है वही इमेज तो फिर वो चीज़ गुमान के ज़रिए मिल सकेगी, अगर नहीं है तो नहीं मिल सकेगी इंसान। अब ये प्रॉब्लम इसलिए होती है कि हमें पता नहीं कि हमारे तहते शऊर में क्या है। जब तक कोई हमें हिप्नोटाइज ना करे, कोई तरीके से मालूम ना करे, हमें नहीं पता हमारे सबकॉन्शियस में क्या है। सबकॉन्शियस सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है। अगर 100 का यूनिट होता है ताकत का, तो 100 का 100 सबकॉन्शियस के पास होता है, उसका अक्स 10% कॉन्शियस माइंड के पास होता है। इसीलिए सिगरेट छोड़ने वाला कॉन्शियस माइंड से जब सोचेगा सिगरेट नहीं छोड़ सकेगा,
जब सब कॉन्शियस उसका सपोर्ट करेगा उसको, तो वो सिगरेट छोड़ देगा। अब सब कॉन्शियस के अंदर फीलिंग्स और इमोशंस होते हैं। फॉर एग्जांपल, एक लड़की से मोहब्बत हो गई, माँ ने सारी जिंदगी का सिगरेट नहीं छोड़ी, एक लड़की से मोहब्बत, उसने कहा सिगरेट छोड़ दो, छोड़ दी। क्योंकि मोहब्बत जो लड़की की है, माँ की भी है, मगर माँ की मोहब्बत में वो ताकत नहीं थी, उसकी माँ की मोहब्बत में ताकत है, उस लड़के के दिल में जो माँ की मोहब्बत थी उसमें ताकत नहीं थी। एक लड़की आई, उसकी मोहब्बत में ताकत थी, अब उसने सिगरेट छोड़ दी। कई दफ़ा होता है, बाज लोग अपने बच्चों की वजह से, औलाद की वजह से, अब्बू आप सिगरेट ना पिए, छोड़ देते हैं बाज लोग। तो ये बड़ा ज़रूरी है समझना कि आपके अंदर अगर ये है कि मैं डिज़र्व नहीं करता, जो आपको कॉन्शियसली नहीं पता, आप अचीव नहीं करेंगे। दूसरी चीज़, आपका फेथ होना चाहिए। अच्छा, फेथ किसको कहते हैं? हर इंसान जो सब बैठे यहाँ पे ना, हम लोग इतने सारे लोग बैठे और हजारों लोग सुन रहे होंगे, सब कहेंगे हमें फेथ, हमें ये फेथ है कि अल्लाह है, हमारे ईमान है कि अल्लाह मौजूद है, हमारा ईमान है हर जगह अल्लाह है, हमारे ईमान है कि अल्लाह सब जानता है, सब सुनता है। मगर ये कैसा ईमान है कि जानते हुए कि अल्लाह देख रहा है गीबत करते हो, अल्लाह देख रहा है चोरी करते हो, अल्लाह देख रहा है बुराई करते हो लोगों की, तो फिर ये कैसा ईमान है? तजाद नहीं है कि जब आपका यकीन और ईमान हो कि मुझे कोई देख रहा है हर लम्हे। अच्छा, जिसको पता हो कि हर लम्हे देख रहा है, क्लास में एक टीचर है, वो बच्चे को देख रहा है, मजा ले कोई गलत हरकत कर दे, क्यों? पता है कि टीचर देख रहा है। तो हमारा प्रॉब्लम यह है कि हम समझते हैं कि हमें फेथ है, हमें फेथ नहीं है। ये सिर्फ एक मेंटल प्रोसेस है, एक मालूमात हमारे माँ बाप ने दी कि रब है, अल्लाह है, उसकी इबादत करो, वो देख रहा है, कभी कोशिश नहीं की उसे ढूंढने की। तो इसलिए जो फेथ है हमारा, वो बिल्कुल ना होने के बराबर। क्योंकि अगर ये होता तो दुनिया के अंदर ये कत्लो गारत, ये लूट मार, ये बदमाशी नहीं होती। कम से कम मुस्लिम माशरों में, या उन माशरों में जो अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखते हैं, वहाँ ये ना होता। कोई ताकतवर किसी गरीब का हक ना छीनता, किसी गरीब को तकलीफ ना देता, कोर्ट में बैठे हुए जजेस इंसाफ करते और फौरी करते, वकील पैसे खा के मुजरिम को बचा लेता है और बेकसूर को अंदर डाल देता है उसकी जगह, वो ना करता। कोई शख्स सूद के ऊपर लोगों को लूटता नहीं, पैसे दे के सूद लेना और फिर वो सूद लेने का मतलब है आप उसको खून पी रहे हो, उसको कोई ना करता, क्योंकि सूद लेना और सूद देना दोनों हराम है। गीबत ना करता, क्योंकि गीबत का मतलब ये कि आपने अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाया, तो कौन करता ये? तो ये फेथ जो है, ये सिर्फ एक सोच है हमारी। इस सोच के अंदर कभी पावर नहीं आएगा जब तक तलाश नहीं करोगे कि ये फेथ जो है, ईमान जो है, ये कितना है। और वो वक्त आए जिंदगी में तो इंसान का पता चलता है फेथ का, वरना हमें फेथ नहीं है, वरना हमारे माशरा ऐसा ना होता जो आजकल। फ्रेंकली स्पीकिंग, अगर ये फेथ होता तो मुस्लिम माशरे में, इस्लामी माशरे में कोई शख्स रात को भूखा नहीं सोता। ये मुमकिन नहीं है कि कोई शख्स रात को भूखा सोता। पड़ोसी पड़ोसी का अगर ख्याल रखेगा तो मेरे घर खाना है और पड़ोस में कोई भूखा है तो मैं उसको दूँ, मगर ये फेथ नाम का है खाली। माफ़ी चाहता हूँ, ये फैक्ट है। इसीलिए प्रॉब्लम ये है कि अगर फेथ नहीं है तो आप जितना भी गुमान कर लें, भाई गाड़ी है, पेट्रोल नहीं है, जितने सेल्फ मारो स्टार्ट होगी नहीं। फेथ तो वो पावर है जो चलाती है गाड़ी को। तो एक, डिजर्व करना, आई डिजर्व दिस। टू, फेथ। अच्छा, अब फेथ को हम बड़े डिफरेंट वे में लेते हैं। फॉर एग्जांपल, अजीब गरीब फेथ मैंने किसान में देखा है, वो बीज बोता है, पानी डालता है, अब उसे फेथ है कि फसल होगी, उसे उस जमीन पर भरोसा भी है कि उस जमीन के अंदर जो बीज डाला है वो बीज फटेगा और उसमें से पौधा नहीं। क्या फेथ है, कमाल का फेथ है। ये फेथ चाहिए जिंदगी में हमें, ये फेथ नहीं है हमारे पास। एक क्वेश्चन इन्होंने भेजा है मेरे ख्याल में पिशावर से, इफ अ पर्सन डजंट हैव एनी वे आउट टू एस्केप प्रॉब्लम्स, डिसअपॉइंटमेंट्स, pain and want to end his her life in easy death, why Allah doesn't permit it? भैया अभी जवाब दे चुका हूँ। Instead of his help in resolving the problem, he expects him, her to be alive and bear more pain physically and emotionally. It's not a religious question.
इट्स अ बेसिक क्वेश्चन डिराइव पीपल आस्क एवरी डे. समझ में आ गई ना कि भाई अल्लाह क्यों हेल्प नहीं करता. एक शख्स है मुश्किल में है तो सारी ज़िंदगी मुश्किलें झीले, अल्लाह उसकी आगे हेल्प क्यों, उसको निकालता क्यों नहीं मुश्किल में से. अगर अल्लाह ये करता ना तो फिर हमें ज़मीन पे भेजता ही नहीं. ये हमारी ज़िंदगी इम्तिहान है, दे के भी इम्तिहान है और ले के भी इम्तिहान. जिसको बहुत ज़्यादा दिया है उससे सवाल उतने ज़्यादा होंगे. ताकत, इक्तदार, दौलत, हुस्न, तमाम चीज़ों का हिसाब जितना ज़्यादा है देना पड़ेगा. आलिम की पकड़ सबसे ज़्यादा होगी कि इल्म था, वो इल्म बांटा के नहीं, उस इल्म से दूसरे लोगों को फ़ायदा पहुंचा के नहीं, सबसे ज़्यादा पकड़ आलिम की है. और जिसके पास नहीं है उससे हिसाब कम. तो ये चूँकि इम्तिहान की जगह है, इम्तिहान का घर है, तो इंसान पर जब मुश्किल आती है तो वो चीखता है कि क्यों मेरे ऊपर आई, मैंने तो कुछ भी नहीं किया, मैं तो शरीफ आदमी हूँ, सीधा आदमी हूँ, ये मुझ पर क्यों आई. ये जो सवाल है ये पूछने का मतलब ये है कि आप अल्लाह से शिकवा कर रहे हैं. लास्ट से लास्ट लेक्चर में या दो तीन लेक्चर पहले एक सवाल आया था कि जब इंसान पे कामयाबी आती है तो इंसान कहता है मैंने कामयाबी हासिल की, और जब मुश्किल आती है तो इंसान कहता है अल्लाह की तरफ से मुश्किल आई है. इस पर मैंने काफ़ी डिटेल में लेक्चर दिया था, मुझे याद है. अब यहाँ पर अगर ये समझा जाए कि ये जो प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम किसी वजह से आया, एक मेरी हरकतों की वजह से, मेरे एक्शन की वजह से. अच्छा, आप अपने एक्शन के बारे में कितना जानते हैं? आप जब खाना खाते हैं तभी भी आपको पता नहीं होता कि आप क्या खा रहे हैं, एक्सेप्ट पहला दूसरा निवाला, बातें हो रही है, टीवी देखा जा रहा है, चलते हुए आप अवेयर होते हैं कि आप चल रहे हैं? नहीं पता, आप अवेयर नहीं होते. आपका माइंड कहीं होता, आप कहाँ होते. एक्शंस के बारे में आपकी अवेयरनेस नहीं होती. चूँकि अवेयरनेस नहीं होती तो उन एक्शंस के जो रिएक्शंस है उसका आपको नहीं पता. हर अमल का रद्द अमल है, वो रद्द अमल आपको नहीं पता क्योंकि अमल आपको नहीं पता. सेकेंडली, अमल के पीछे नीयत होती है. अच्छा, नीयत में दो किस्म की नीयत होती है. एक नीयत होती है जो कॉन्शियसली आपको पता है, एक नीयत होती है जो कॉन्शियसली आपको नहीं पता. नहीं पता आपको, मैंने आपसे शायद इस पर बात की थी कि एक मैं वो हूँ जो मैं जानता हूँ, मैं वो हूँ जो मैं जानता हूँ. एक मैं वो हूँ जो मैं नहीं जानता, मगर अगर कोई हालात ऐसे हों तो मैं जानूंगा कि मैं कौन हूँ. मसलन कोई मसला आ जाए, मैं अपने आप को बहादुर समझता हूँ, कोई मसला आ जाए, सामने कुछ आ जाए तो मैं भागता हूँ, दौड़ता हूँ, मुकाबला करता हूँ. क्या होता है तब मुझे पता चलेगा मैं असल में बुजदिल हूँ या मैं बहादुर हूँ. तो ज़िंदगी के जो वाक़यात आते हैं उसमें हमें बाज़ दफ़ा अपने बारे में कुछ बातें पता चलती है जो आम तौर पर हमें नहीं पता. दो इंसान हूँ. तीसरा मैं क्या हूँ वो मैं भी नहीं जानता, मेरा बातिन भी नहीं जानता, मेरा पैदा करने वाला जानता. तो हम अपने बारे में भी कुछ नहीं जानते सिवाय इसके कि जो हमें बताया गया. अब अगर जिंदगी में पेन है, तकलीफ है, दुख है, दर्द है, मानता हूँ रिलीजियस क्वेश्चन नहीं है, मगर आपको शायद एक बात बताऊं मैं पेशावर से जो भी मेरे दोस्त हैं वो ये है, बुद्धा जब बड़ा हुआ, अल्लाह ने उसको बना बनाया था, उसमें कंपैशन बहुत था, एम्पथी बहुत थी, बहुत रहम दिल था, जानवरों से प्यार, इंसानों से, परिंदों सबसे प्यार. अल्लाह ने किसी मकसद के लिए दुनिया में भेजा होगा उसको. जब वो वक्त आया जब उसके जहन ने सोचना शुरू किया और फिर वो तख्त ताज छोड़कर चला गया बयाबानों में, जब वो इनलाइटमेंट कहते हैं, जब अल्लाह ने उसे उस मकाम पर पहुंचाया जहां उसको बहुत सारे हकाइक का पता चला, तो उससे एक आदमी ने पूछा कि तुमने इतने साल जंगल में गुजारे, बयाबानों में गुजारे, तकलीफें उठाई, कुछ सवालात के जवाब की तलाश में गए थे, क्या पाया तुम, ये दुनिया क्या है? उससे कहा दुनिया कुछ नहीं है, दुख है, दुख है, दुख है, दैट्स इट, सिर्फ दुख है. अच्छा, इसके पीछे बड़ा फलसफा है, ज़्यादा देर नहीं, इतना बता सकता हूँ कि इस दुनिया में कोई चीज़ कायम और दायम नहीं है, चेंज होती है, ये तगैयुर की दुनिया है.
माँ बाप बच्चे को बड़ी मेहनत से पाल पोस के बड़ा करते हैं, बड़ा होके नाफरमान हो गया, माँ बाप को छोड़ दिया, है ना। अभी शादी की बीवी अच्छी लगती है, 5 साल के बाद अच्छी नहीं लगती, क्यों? क्योंकि आप लाए थे हुसन पर, हुसन चला गया 5 साल में। मगर अगर रिश्ता मोहब्बत का, प्यार का, दोस्ती का होता तो वो कभी ना जाती, मोहब्बत वो रहती। तो दुनिया में हर चीज़ चेंज होती है, तो जिसमें चीज़ें चेंज हो जाए वहाँ से सुख मिलेगा कैसे आपको, कैसे मिल सकता है जब कोई चीज़ परमानेंट रहती नहीं। कल उसने कहा ये ले लेते, चली गई अंदर। मैंने सोचा, मैंने कहा नई गाड़ी ले ले, ज़ाहिर जब गाड़ी हमारी पुरानी की तो नहीं लेंगे, मगर नई गाड़ी लेने के बाद कुछ दिनों तक टेंशन रहता, कोई रिक्शा करीब से आया, कोई मोटरसाइकिल, अब ब्रांड न्यू गाड़ी है ना, डर लगता है ना, अभी मारेगा, अभी निशान पड़ जाएगा, शीशा टूट जाएगा, और अगर गाड़ी पुरानी हो तो कोई फिक्र नहीं होती। तो अब नई गाड़ी में टेंशन, पुरानी हो गई तो कोई नहीं चाहिए आपको, मसला है कि जाए तो जाएगा बंदा। तो कोई चीज परमानेंट नहीं है, हर चीज चेंज हो जाती है, तो करे तो क्या करे। तो इस दुनिया में सुख की तलाश मत करो। सुख किस तरह मिलता है बड़ा अजीब है। इस दुनिया में आम तौर पर लेने से लोग कहते हैं सुखी होते हैं, आज गाड़ी ले ली, आज प्लॉट मिल गया, प्राइस बॉन्ड मिल गया, उस लड़की से शादी होगी जिसे मैं मोहब्बत करता हूँ, मुझे बाहर का वीजा मिल गया, अच्छी जॉब मिल गई, सैलरी बढ़ गई, पर्क्स एंड प्रिविलेजेस मिल गए। ये गलत है, क्योंकि जब मिलेगा उस वक्त खुशी होगी, फिर खत्म, फिर नई चीज चाहिए। तो पता ही चला कि इस दुनिया के अंदर सुख हासिल करने के लिए या सुखी रहने के लिए या सुकून के लिए देना शुरू करो। जितना बोझ कम होगा इतने सुखी होंगे। हम लेने वाले हैं तभी ये दुख होता है। यहां पे भी एक्सपेक्टेशन आ गई ना कि मेरी जिंदगी में तकलीफ है, कभी सुख नहीं आएगा। अगर इस तकलीफ को तकलीफ ना समझो तो फिर तुम्हें सुख की तलाश होगी नहीं। राहत की तलाश उस वक्त होती है जब इंसान तकलीफ को तकलीफ समझता है, जब ये समझे कि दिस टू शैल पास, ये भी गुजर जाएगा। हर चीज गुजर गई ना, वो मशहूर किस्सा था, बहुत सालों पहले बताया था, फिर बताया था आज, इस पर हम इख्तिताम करेंगे इसका। एक बादशाह था, बड़ा ताकतवर, बहुत बड़ी उसकी रियासत थी। उसके बादशाह के दरबार में एक बुजुर्ग हाजिर हुए, बादशाह ने बड़ी खिदमत की बुजुर्ग की। तो जाते हुए बुजुर्ग ने एक अंगूठी दी और कहा कि बादशाह जब कोई ऐसा वक्त आए तुझे लगे अब सब कुछ खत्म हो गया, अब कोई रास्ता नहीं है बचने का, चाहे वो जंग हो या दौलत चली जाए, इख्तदार चला जाए, मुबारक हो, मुबारक हो, यू वन आई फोन दिया, उसपे कैश दे दिया। अरे तो यू वन आईफोन 6 दोस्तों, उरूज अभी अभी आईफोन 6s जो है वो जीत के आई है, शाबाश। अब बादशाह ने वो अंगूठी ले ली, कुछ वक्त गुजरा, एक पड़ोसी मुल्क ने हमला किया इनके ऊपर, जंग शुरू होगी बड़ी खतरनाक, दोनों फौजों में जंग हो रही है। अब वो दुश्मन फौज करीब आती गई, करीब आते गई, बादशाह के सिपाहियों ने कहा हम रोकते हैं, आप यहाँ से निकलो, जाहिर बादशाह मर जाए तो सब खत्म हो गया। बादशाह को उन्होंने निकाल दिया, बादशाह जंगल की तरफ निकला। अब जंगल में वो रास्ता भूल गया, फौज की आवाज़ आ रही, दुश्मन फौज की ढूंढ रही है बादशाह को। एक गार था, उस गार में बादशाह चला गया। अब उसको आवाज़ आ रही है, फौजी ढूंढ रहे हैं, दुश्मन के फौजी बादशाह को ढूंढ रहे हैं। बादशाह को समझ नहीं आ रही क्या करूं। एकदम से उसे उस अंगूठी का ख्याल आया जो बुजुर्ग ने दी थी, उसके हाथ में थी। उसने अंगूठी ऐसे खोली तो अंदर लिखा था ये भी गुजर जाएगा, दिस टू शैल पास। बादशाह ने अंगूठी बंद की, उसने कहा ठीक है, जो होना है होना है, अगर ये भी गुजर जाएगा तो गुजर। वो चुपचाप हो गया, शांत हो गया, पुरसुकून हो गया। वो जो तवक्को थी दो किस्म की थी ना, या तो मुझे मार डालेंगे तो क्या करूंगा, या मेरा फौजी आके मुझे बचाए, वो खौफ और तवक्कोआत खत्म हो गई। फियर एंड एक्सपेक्टेशन दोनों आपस में कनेक्टेड होता है। सुकून से बैठ गया, कुछ देर बाद पलटा पासा पलटा, अब बादशाह की फौज ऊपर आने लगी, हावी होने लगी, उन्होंने भगा दिया दुश्मन के लोगों को। बादशाह सलामत की तलाश हुई, बादशाह सलामत गार में मिले, ले गए, जीत गए जंग, बहुत बड़ा जश्न हुआ। कई दिन तक वो जश्न चलता रहा। जब जश्न अपने उरूज पे था और रियासतों के लोग और मुख्तलिफ शहजादे आए रहे, बादशाह को इनाम दे रहे थे, कोई तोहफे तवाइफ दे रहे थे, देते ना खुशी में,
तो बैठा बैठा बादशाह जब उरूज पे था सेलिब्रेशन, उसको एकदम से ख्याल आया अंगूठी का, ये शान और शौकत भी गुजर जाएगी। उसने उसी वक्त दरबार में अपने बेटे को बुलाया, ताज उसके सर पे रखा, कहा तू अब इस तख्त पे बैठ, मुझे पता ये भी एक दिन गुजर जाएगा, गुजर जाएगा तो तकलीफ होगी। उसने दुनियादारी छोड़ दी, अल्लाह अल्लाह करने लगा। तो जिंदगी में ना दुख हमेशा रहते हैं ना सुख हमेशा रहते हैं। दुख में प्रॉब्लम होता है कि वक्त बहुत लगता, क्योंकि आपका ब्रेन की प्रोसेसिंग दुख में स्लो हो जाती है, इसलिए दुख की रातें बड़ी लंबी होती है, बड़ी लंबी होती है, छूटती नहीं है। शादी करके देखिए, और सुख खत्म हो जाता है, बच्चे की बर्थडे हुई, हल्ला गुल्ला, शाम हो गई, लोग चले गए, खत्म। अब फिर नई एक्साइटमेंट चाहिए, अब वो नई ओकेशन कहां से लाए रोज एक्साइटमेंट। तो ये माइंड का एक इशू है जिसको समझना होगा। तो मेरे दोस्त पिशावर से सवाल बहुत अच्छा किया है, कोशिश करें कि इस चीज़ को जहन में लाएं कि मेरा रब साथ है। अगर दुख में है तो उसे पता है कि तुम दुख में हो, उस दुख को दुख ना समझो, उसे लर्निंग समझो, और वो भी गुजर जाएगा। दिस टू शेल पास। कल सुबह मैं लाहौर जा रहा हूँ, कल लाहौर में NLP न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग का वर्कशॉप है और 3 दिन चलेगा, और सैटरडे मेरे ख्याल में शाम को रेकी भी है। तो लाहौर वाले किताबें भी लेके आ रहा हूँ इंशाल्लाह, ज़्यादा नहीं, कुछ किताबें मेरे पास आई हैं। तो आप लोगों से मुलाकात होगी अगले हफ्ते, अल्लाह करे ये सर्दी बरकरार रहे, क्योंकि हमने बड़ी गर्मी झेली है। दिस टू शेल पास, गर्मी भी गुजर गई ना, तो जब तक सर्दियाँ इंजॉय करो, ये चली जाएगी फिर गर्मी आ जाएगी। तो हर मौसम अपने तौर पर किसी न किसी काम आता है, हमें नहीं पता। सर्दियों में सुबह कितनी मुश्किल होती है फजर की नमाज़ पढ़ने, गर्मियों में बड़ी आसान हो जाता है ना। सर्दियों में नींद कितनी लंबी होती है, रात होती है और नींद आना शुरू होती है, और कितनी गहरी सुकून की नींद होती है सर्दियों में, ये भी अल्लाह का इनाम है। गर्मियों में नींद नहीं आती, गर्मियों में बिजली का प्रॉब्लम बढ़ता है, मगर सर्दियों में गैस का प्रॉब्लम बढ़ता है। तो दिस टू शेल पास, कोई चीज़ रहेगी नहीं। आबाद रहें, शाद रहें, खुश रहें। अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी में बेतहाशा खुशियाँ दे, तौफीक दे के खुशियाँ दूसरों में बांटे। पाकिस्तान पढ़ी।